अस्सलाम वालेकुम। हाँ जी, मैं अपनी चाय बना रही थी। अभी सहरी होने में थोड़ा सा टाइम है, तकरीबन हमारी अभी तकरीबन 1.5 पौने 2 घंटे हैं। तो बस अभी ये चाय बनाई है और मैंने कहा चाय पीऊँ। तो नमाज़ वगैरह पढ़ के तरावियाँ पढ़ के मैं फ़ारिग हुई थी, तो मैंने कहा चाय पहले पीऊँ और बस चाय पीने लगी हूँ और आपसे कुछ बातें करते हैं। और बस ये चाय मैंने पी ली है, चाय फिनिश हो गई है और बस अभी जो है वो थोड़ी देर तक सहरी बनेगी। तकरीबन थोड़ी देर तक सहरी का टाइम होने वाला है और बस अभी माशाल्लाह सहरी की तैयारियां। आज इंशाल्लाह हमारा 11वां रोज़ा है। अल्हम्दुलिल्लाह पहला अशरा जो है वो बहुत अच्छा गुज़र गया है और पता ही नहीं चला। और माशाल्लाह अब 10वां रोज़ा जो है वो गुज़र के तो 11वां शुरू हो गया बिल्कुल। और ये आपको लाइट्स पीछे ऑफ़ नज़र आ रही होंगी, तो ये मेरा असल में पीछे जो है वो ज़ाहिर है रात है तो वो ऑफ़ है। और वहाँ पे मेरा जो बर्ड है वो सोया हुआ है पीछे वो टीवी लॉन्च में, और मैं इधर किचन में थी। बस किचन से फ़ारिग होके तो अब चाय का एक कप पिया और उसके बाद मैंने कहा बस अब सहरी की तैयारी करें इंशाल्लाह। और जो है वो फिर बात होती है आगे, मुलाकात होती है आपसे। तो चलें, ठीक है। और बस अभी मैं सहरी बनाने के लिए जा रही हूँ, तो बस अब सहरी शुरू करेंगे इंशाल्लाह। और ये जो है सहरी के बाद अब काफ़ी दिन निकल आया है और मैं आपको बहुत सुबह सुबह अर्ली मॉर्निंग का व्यू दिखा रही हूँ। और एक्चुअली मैं आपको ना ये परिंदों की आवाज़ें सुनाना चाह रही हूँ कि आपको ये बर्ड्स की आवाज़ें आ रही होंगी। बहुत खूबसूरत आवाज़ें हैं। दिल चाहता है खामोशी के साथ इनको बस सुनते रहें हम। मुझे तो कम से कम मेरा तो दिल यही चाहता है। इस साइड से सूरज निकल रहा है।
तकरीबन 2 दिन से हमारे घर के सामने जो कैनाल है इसमें हाउस बोट्स जो हैं वो खड़ी हुई हैं 2 दिन से। तो ये अक्सर यहाँ पे पार्क हो जाती हैं आगे पीछे, तो ये यहाँ पे खड़ी हुई हैं, आपको शायद नज़र आ रही हैं, ये देखें। तो मैं इधर सोफ़े पे बैठी हुई थी तो मैंने कहा मैं आपको भी दिखाऊं। और आज बड़ी अच्छी धूप निकली हुई है, बहुत अच्छा वेदर है और धूप ऐसी है कि जिसमें जो है वो गर्मी नहीं है। और ये मुर्गाबियाँ हैं जो यहाँ उड़ रही हैं इस वक्त। तो यहाँ बहुत खूबसूरत परिंदे हैं जो हर वक्त उड़ते हैं, जंगली हैं, सारे वाइल्ड हैं। मुर्गाबियाँ हैं और डक्स हैं बहुत सी किस्मों की, और इसी तरह स्वैन्स मुख्तलिफ़ किस्म की बहुत सारी किस्मों की हैं। और फिंचीज़ हैं, पैरट्स हैं ग्रीन वाले जो इंडियन रिंग नेक होते हैं, वो यहाँ पे वाइल्ड हैं, उड़ते हैं। तो बहुत अच्छा खूबसूरत ग्रीनरी है, तो उसमें वो हैं सारे वाइल्ड। और यहाँ पे लोग इनको कुछ कहते नहीं हैं, बल्कि इनकी प्रोटेक्शन इनकी वो करते हैं इनके साथ। तो इस वजह से वो जो है वो उनकी नस्ल जो है वो बढ़ती जा रही है, उनकी केयर करते हैं लोग। और शुक्र है धूप ऐसी हो गई है अब कि इसमें अब सर्दी नहीं है, शुक्र है खुनकी नहीं है, वरना पिछले दिनों धूप कुछ निकली है लेकिन उसमें इतनी सर्दी थी कि बैठा नहीं जाता था बिल्कुल भी उसमें, थोड़ी सी देर से ज़्यादा नहीं ज़्यादा बैठ सकते थे। अब अल्हम्दुलिल्लाह धूप बहुत अच्छी है, हल्की हल्की हवा भी चल रही है, वेदर बड़ा अच्छा है, शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह। रोज़े बहुत अच्छे गुज़र रहे हैं। और आप सबके रोज़े कैसे गुज़र रहे हैं तो ज़रूर बताएं। तो देखिए जी, मैं आपको हाउस बोट दिखाती हूँ। ये देखें हाउस बोट जा रही है और ये पूरा घर है, ये ऊपर उन्होंने गार्डनिंग भी की हुई है। और ये देखिए उन्होंने फूल वगैरह भी लगाए हुए हैं, गमले रखे हुए हैं। ये इनकी विंडोज़ हैं बेडरूम्स, और ये ऊपर सोलर सिस्टम भी लगा हुआ है, उनकी अपनी बिजली है। और माशाल्लाह सब कुछ उनका जो है वो इसी के अंदर है, बोट के अंदर पूरा घर है, कंप्लीट हाउस बोट्स हैं। ये तो पार्क भी हुई हुई हैं इस वक्त बोट्स, तो ये आपको नज़र आ रही होंगी। और